साथियों, बीवी के साथ आज पूरा देश लड़ रहा है, लेकिन याद रखिए, हमें बीवी से लड़ना है, साली से नहीं। उसके साथ भेदभाव ना करे, बल्कि उसकी देखभाल करे। बीवियों से बचने के लिए जो हमारी ढाल हैं, जैसे साला साली, साड़ू भाई, दोस्त, इनका सम्मान करें। इन योद्धाओं की करो देखभाल, तो हम सब जीतेंगे बीवी से हर हाल। अधिक जानकारी के लिए ससुराल हेल्पलाइन नंबर या लैंडलाइन नंबर और मोबाइल नंबर पर संपर्क करें। धन्यवाद।